हेलो जी, स्वागत है आप सभी का कल्पना सोम डेयरीज में, जहां हर बाइट में मिलता है घर का प्यार। तो आज बना रहे हैं प्रोटीन रिच चीला। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। आज शाम की भूख हो, सुबह का नाश्ता हो, उसके लिए मैं झटपट बनने वाले बेसन के चीले बना रही हूँ, लेकिन अलग ट्विस्ट से। तो यहाँ पे मैं 2 कटोरी बेसन ले रही हूँ। पहले इसमें 1 कटोरी चावल का आटा ऐड करूंगी मैं क्रिस्पीनेस के लिए। इसमें देखिए मैं ऐड करूंगी क्रंच के लिए कैप्सिकम। 1 कैप्सिकम को ले लिए मैंने यहाँ पे। ये 2-3 हरी मिर्ची ले लिए मैंने बारीक कट करके। बहुत सारा हरा धनिया चॉप करके ले लिया मैंने, ये भी ऐड कर दूंगी इसमें। और चीले में थोड़ी खटाई अच्छी लगती है, इसलिए मैंने यहाँ पे 3 टमाटर को ग्रेट करके ले लिया है, इसको भी ऐड कर लेंगे। अब इसमें थोड़े मसाले ऐड करूंगी मैं। लाल मिर्ची तो डालूंगी नहीं, हल्दी, 1 स्पून भर के धनिया पाउडर, बेसन है इसलिए थोड़ी सी हींग, नमक, ये थोड़ा सा अजवाइन, इसको थोड़ा सा हाथ से क्रश करके डाल देंगे। थोड़ा सा जीरा है, इसको भी ऐसे हाथ से करके डाल देगा, सुगंध बहुत अच्छी आएगी चीले में। थोड़े से मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स को ऐड कर लूंगी। अभी मैं इसको हाथों से एक बार पहले मिक्स कर लूंगी। पहले हाथों को अच्छे से वॉश कर लीजिएगा, फिर हाथ से घोल बनाएंगे ना, अच्छा बनता है। अभी इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका घोल बना लूंगी मैं। रेडी हो गया है। मैंने इसमें कोई सोडा वगैरह कुछ नहीं डाला है, बस ऐसी कंसिस्टेंसी रखनी है। और 10 मिनट मैंने रेस्ट पे छोड़ दिया था। तो चलिए चीला बनाते हैं। अभी देखिए तवा मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था, फिर पानी डाल के थोड़ा सा पहुंच लेंगे। थोड़ा सा 1-2 बूंद ऑयल डालूंगी मैं, ऑयल को भी एक बार पहुंच लूंगी। देखिए अभी इसे मैं पलट ले रही हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से बन के तैयार हो गया। बच्चों को भूख लगे शाम को स्कूल से आने के बाद तो झटपट आप बना के दे सकते हो, ये भी एक ऑप्शन है। मिनटों में बन के तैयार हो जाता है। आप इसमें और कोई भी वेजिटेबल्स ऐड करते हो, जैसे गाजर को ग्रेट करके डाल सकते हो, कैप्सिकम और बढ़ा सकते हो, स्वीट कॉर्न को क्रश करके डाल सकते हो, पत्ता गोभी डाल सकते हो बारीक सुधार के। इसे पलट लेती हूँ, चेक करते हैं बन गया या नहीं। देखिए बहुत अच्छा चीला बन के तैयार हो गया है। ये देखिए बहुत ही मस्त यम्मिशियस, खाने में इतना टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर। तो वीडियो आपको पसंद आए ज़रूर चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, और कमेंट भी करना ताकि मुझे पता चले। तो देखा आपने कितनी इजी रेसिपी है आज की, तो ज़रूर से ट्राई करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।